ममा लिटिल कॉर्नर में आप सबका स्वागत है। और अगर आप भी मेरी तरह बच्चों को दवाइयाँ देना पसंद नहीं करते हैं, खासकर छोटे बच्चों को, तो ये वीडियो ज़रूर आपके लिए है। मैं आज आपके लिए एक ऐसी होम रेमेडी लेके आई हूँ जिससे सर्दियों में बच्चों को ठंड नहीं पकड़ेगी, और अगर पकड़ी हुई है तो उनका कोल्ड हल्का चुटकियों में भाग जाने वाला है। तो ये पूरी वीडियो देखनी है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल पर विजिट करिए और वहाँ पर आप मेरी ये फुल वीडियो देख सकते हैं। इफ़ यू लाइक इट एंड यूज़फुल, अगर आपको लगे तो आप कमेंट शेयर ज़रूर करिएगा एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना, प्लीज़ फॉलो करना।